हेलो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम कफ राहत आयुर्वेदिक कफ सिरप का रिव्यू करेंगे। इसलिए इसकी पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैकिंग डिटेल्स देख लेते हैं। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक्टर जुनेजाज कफ राहत आयुर्वेदिक कफ सिरप, हनी एंड तुलसी, प्योर आयुर्वेदिक, नो ड्राउजीनेस, फास्ट एंड इफेक्टिव रिलीफ। और ये जो है 100 ml की पैकिंग है, जो कि 93 रुपीज़ में आपको मिल जाएगी। इसके नीचे अगर हम देखें तो यहाँ पे कंपनी का हेल्पलाइन नंबर और ईमेल आईडी भी दे रखा है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हैं। अगर हम बात करें इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें यष्टि मधु, तुलसी, कंठकारी, बनफसा, वासा, पीपली, कुलांजन, तलीस पत्रा, सूंठी, सटी, सतपुदीना, शहद और चीनी, ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो है इसके अंदर डाले गए, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए बात करते हैं इसके फ़ायदों की, किस बीमारी में इसका प्रयोग किया जाता है। अगर आपको ड्राई और प्रोडक्टिव कफ है, यानी कि सूखी या फिर बलगम वाली खांसी है, दोनों में ही अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो फ़ायदेमंद रहेगा। ठंड लगने पर भी इसका सेवन लाभकारी है। अगर आपके गले में खराश है तो आप इसका सेवन कर सकते हैं, अत्यंत लाभकारी होगा। चलिए बात करते हैं सेवन विधि की। आप इसको किस तरह से सेवन कर सकते हैं। अगर बच्चे की उम्र 6 साल से कम है तो आधा चम्मच दिन में 3 बार आप पिला सकते हैं, यानी कि 2.5 ml। अगर आपकी उम्र 6 से 12 साल के बीच है बच्चे की उम्र, तो एक चम्मच यानी कि 5 ml दिन में 3 बार। और अगर उम्र 12 साल से ऊपर है तो 2 चम्मच दिन में 3 बार आधा कप गुनगुने पानी में मिलाकर इसका सेवन कराएं। इससे जो है आपको लाभ मिलेगा, या फिर जैसा डॉक्टर ने बताया उसके हिसाब से आप इसका सेवन करिए। हमारी सलाह है कि किसी भी दवा का सेवन करने से पहले आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। इससे दवा का असर जल्दी और ज़्यादा होता है और किसी भी तरह के साइड इफ़ेक्ट से भी बचा जा सकता है। तो चलिए देखते हैं कि इसके जो पैकिंग है वो किस तरीके की है। इसके अंदर जो पैकिंग मिलती है ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो है इस तरीके की बोतल मिलती है, इसमें दवा है, ये देखिए। चलिए जानते हैं कि इसके असली और नकली होने की पहचान किस तरह से करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बारकोड यहाँ पे दे रखा है। आपको ये बारकोड स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद आपके पास एक नंबर जनरेट होगा। वो नंबर इसमें दिए गए नंबर से अगर मैच हो जाता है, मतलब अगर ये दोनों नंबर सेम है, तो इसका मतलब है कि आप ओरिजिनल पीस खरीद रहे हैं। यही इसके असली और नकली होने की पहचान है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।